कई तरह की अजीबोगरीब झीलों और नदियों के बारे में हम लोगों ने पढ़ा और सुना होगा, लेकिन क्या कभी आपने मिल्क लेक के बारे में सुना है? यह झील कहाँ है और इस झील की वास्तविकता क्या है? दूध की नदी या दूध की झील के नाम से फेमस लेक उत्तरी चीन के मंगोलिया में है। इसका नाम बेचिन चागन झील है। इस झील का पानी दूध की तरह सफेद है। देखने में इसका पानी असली दूध की तरह नजर आता है। मंगोलिया की इस अद्भुत लेक को देखने लाखों पर्यटक यहाँ आते हैं। मिल्क लेक के नाम से फेमस बेचिन चागन झील के पानी में काफी ज्यादा मात्रा में मिनरल्स मौजूद हैं। इस झील का तल कैल्शियम कार्बोनेट और अन्य खनिजों से भरपूर है। इसी वजह से इसके पानी का रंग असली दूध की तरह दिखाई देता है।